खांसी से बचने के लिए आपको क्या करना है, गैस की सहायता से अदरक को 150 ग्राम भून लेना है। भूनने के बाद आपको इसकी ऊपरी पार्ट को चम्मच के सहायता से हटा लेना है। उसके बाद इसके छोटे-छोटे पीस बना लेना है। पीस बनाने के बाद आपको इसके मिक्स के अंदर रख देना है। मिक्सी के अंदर रखने के बाद आपको इसे मिक्स कर देना है। उसके बाद 1 चम्मच घी के सहायता से इसको पेस्ट बना है, उसको अच्छी सी मिक्स कर लेना है। उसके बाद 300 ग्राम गुड़ लेना है। गुड़ लेने के बाद आपको इसे अच्छी तरह से पका लेना है। उसके बाद यहाँ पे काले नमक और काली मिर्च, उसके बाद इसको अच्छी तरह से पका लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, एक पेपर लेना है। पेपर लेने के बाद चम्मच की सहायता से इसको इस प्रकार से गोली बना लेना है। जैसे यहाँ पे गोली बना लेंगे तो उसके बाद आपको क्या करना है, एक पुड़िया लेना है। इसके बाद इसको पैकिंग करके आप किसी को भी दे सकते हैं। ये खांसी के लिए बहुत कारगर है।